बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन क्या है और रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन की डेट मालूम करने का तरीकाकार क्या है। रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन, जिसे पेंशन की बहाली भी कहा जाता है, बहुत से लोग इसे पेंशन का डबल होना भी कहते हैं, लेकिन इन रियल सेंस पेंशन आपकी डबल नहीं हो रही होती। आपने जो कम्यूट कराया हुआ होता है उसकी माहाना कटौती जिस दिन बंद हो जाती है उसको हम रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन कहते हैं। मतलब ये कि वो जो कम्यूटेशन आपकी है वो भी अब आपको दोबारा से मिलना स्टार्ट हो जाती है, तो उसको हम रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन कहते हैं। तो वो डेट हम किस तरह से मालूम करेंगे कि किस डेट के बाद हमारी कम्यूटेशन जो है वो कटना बंद हो जाएगी और हमारी मुकम्मल पेंशन जो है वो बहाल हो जाएगी। तो किस तरीके से ये डेट जानी जाती है कि किस डेट को आपकी पेंशन रिस्टोर होगी, तो वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन की डेट मालूम करने के लिए आपको दो चीज़ों का पता होना चाहिए। एक, आपको पता होना चाहिए कि आप कब रिटायर हुए, आपकी रिटायरमेंट की डेट क्या है। दूसरा, आपको एज रेट का पता होना चाहिए। एज रेट का बाकायदा चार्ट है, नेट से भी आपको मिल जाएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। ये नीचे आप देख लें, ये एज रेट का चार्ट है। ये 2001 में रिवाइज हुआ था, उसके बाद ये एज इट इज चल रहा है, तो आपने इसी को फॉलो करना है। अब इसमें देखें, यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में एज है, सेकंड कॉलम में एज रेट है, इसी तरह थर्ड कॉलम में एज लिखी हुई है, फोर्थ कॉलम में एज रेट लिखा हुआ है। तो एक आदमी अगर 60 साल में रिटायर हो रहा है तो उसकी 60 ईयर्स के जो एज रेट बनता है वो 12.3719 है। इसी तरह अगर एक आदमी 59 ईयर्स में रिटायर हो रहा है तो 59 का जो एज रेट है वो 12.8753 है। तो ये एज रेट का चार्ट है। तो अब फार्मूला क्या है जिससे हम रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन मालूम करेंगे। तो फार्मूला बहुत ही आसान है, आपने डेट ऑफ रिटायरमेंट पे एज रेट को प्लस कर देना है। प्लस करेंगे आप तो इससे आपकी रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन की डेट निकल आएगी। अब यहाँ एग्जाम्पल देख लेते हैं। अगर एक आदमी 1 जुलाई 2024 को रिटायर हो रहा है और उसकी उम्र 60 साल है तो उसकी रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन की जो डेट होगी वो 1 जुलाई 2036 होगी। लेकिन अगर उसकी उम्र 59 ईयर्स है तो वो 1 जुलाई 2037 उसकी रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन की डेट होगी। तो ये किस तरह से है, अब देखें, मैंने आपको बताया कि आपने इस ईयर में जो आपका रिटायरमेंट का जो साल है उस साल में आपने एज रेट को जमा करना है या प्लस करना है। तो एज रेट में तो पॉइंट के बाद भी फिगर्स आते हैं, तो आपने ये प्लस कैसे करना है। अब आप ऊपर आ जाएं, ये देख लें कि 60 ईयर्स में एज रेट जो है वो 12.3719 है। तो अब पॉइंट के बाद 5 से नीचे की फिगर है तो सिर्फ 12 को 2024 में प्लस करेंगे तो ये 2036 बन जाएगा। तो इसी तरह अगर एक आदमी की उम्र 59 ईयर्स है रिटायरमेंट के टाइम पे तो उसमें भी 12 है, लेकिन 12 के बाद पॉइंट है और पॉइंट के बाद 8 लिखा हुआ है, यानी कि 5 से ज्यादा है। तो यहां पे आप 13 प्लस करेंगे। तो जब आप 13 को प्लस करेंगे 2024 में तो ये 2037 बन जाएगा। तो इस तरह से आप रेस्टोरेशन ऑफ पेंशन मालूम करते हैं। ये इसका बहुत आसान सा तरीकाकार है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।